तो भाई लोगों की ज़्यादातर शिकायत रहती है ये कि भाई साहब एग्जॉस्ट का साउंड नहीं सुनाया। अब एग्जॉस्ट का साउंड जो भी बाइक आएगी आगे से उसकी वीडियो एक अलग से बनाऊंगा मैं स्पेशल। अब आज हम टेस्ट करने वाले हैं भाई साहब निंजा 1000 की, जो निंजा 1000 है उसका एग्जॉस्ट का साउंड और अपनी शेरनी का। तो देखते हैं भाई। देखो अब मैं आपको सबसे पहले बता दूं, ये है निंजा 1000 सीसी की और अपनी 800 सीसी की शेरनी, उसमें सिंगल एग्जॉस्ट है और निंजा के अंदर लगे हुए हैं 2 एग्जॉस्ट डबल। तो इन दोनों की आवाज़ कंपेयर करते हैं और देखेंगे कि इन दोनों में से आवाज़ किसकी ज़्यादा है और कौन जीतती है आवाज़ के मामले में। तो भाई चलो आवाज़ का जो है वो मतलब आवाज़ का धमाका शुरू करते हैं। आवाज़ सुनते हैं निंजा 1000 की पहले, क्योंकि शेरनी की तो सुनते ही रहते हैं यार हम लोग। पहले आवाज़ सुनेंगे फिर उसके बाद उसकी सुनेंगे। अच्छा, दूसरे वाले शिवा ढाबे पे मैं आ गया हूँ, जो दूसरा वाला शिवा ढाबा है। तो यहाँ पे आके हम दोनों की इसका साउंड टेस्ट करेंगे, क्योंकि वहाँ शोर ज़्यादा हो जाता, भीड़ ज़्यादा थी, तो इस वजह से इसका साउंड टेस्ट करेंगे हम निंजा 1000 का वर्सेस 800 अपनी शेरनी जो है उसकी। तो सुनते रहते हैं, पहले सुनेंगे निंजा 1000 का साउंड। तो आ जाओ भाई साहब, थोड़ा सा साउंड सुना दो हमें भी यार, बंदे हमारे खुश हो जाएंगे भाई, DDR ब्रोस जो हमारे हैं। तो भाई देखो, ये हो गई चाबी ऑन निंजा 1000 की। अब इसकी आवाज़ का टाइम आ गया है भाई, कर दो स्टार्ट। तो भाई साहब, अच्छा यहाँ से अंधेरा आ रहा है, स्पेस में आ गया। अच्छा, इसकी आवाज़ मैंने सुन ली, लाउड तो है, काफ़ी लाउड है, डबल एग्जॉस्ट से थोड़ा इस वजह से और थोड़ी सी लाउड है, क्योंकि डबल एग्जॉस्ट है। अब हम सुनेंगे अपनी शेरनी की आवाज़। तो भाई शेरनी की आवाज़ तो हम सुनते ही रहते हैं, मगर एक बार इससे कंपैरिजन अभी हो जाएगा, वो इसलिए क्योंकि हमने उसकी सुनी ना यार, तो इसकी बनती है भाई साहब। करो भाई स्टार्ट। दे दो।
जा रहा हूँ। मैंने आपको बताया था कि इनलाइन 3 और इनलाइन 4, हमारी शेरनी जो है वो इनलाइन 4 है, 4 सिलेंडर है, और जो भाई की ट्रायम्फ है वो है 3 सिलेंडर इनलाइन 3। तो अभी हम टेस्ट करेंगे इनलाइन 3 वर्सेस इनलाइन 4 की आवाज़, कि इन दोनों की आवाज़ में क्या फ़र्क है इनलाइन 3 में और इनलाइन 4 में, मतलब इन दोनों की आवाज़ में क्या फ़र्क है और कैसी आवाज़ दोनों की निकल रही है। अभी उसकी वीडियो करते हैं, बनाते हैं। अच्छा, तो मैं अब इनलाइन 4 और इनलाइन 3 की आवाज़ टेस्ट करने वाला हूँ। मगर एक चीज़ आपको मैं बता दूँ कि इसके अंदर जो सिस्टम लगा हुआ है एरो का, ये फुल सिस्टम एग्जॉस्ट नहीं है, इसके अंदर कैटालिटिक कन्वर्टर लगा हुआ है, इस वजह से स्लिप ऑन है। हाँ, ये सिर्फ ना स्लिप ऑन लगा हुआ है। ये जो इसका लगा हुआ है एरो का सिस्टम, सिर्फ यही लगा हुआ है, इस वजह से आवाज़ थोड़ी सी इसकी हल्की हो सकती है। फुल सिस्टम में इसकी ज़्यादा होती, मगर फिर भी दोनों की आवाज़ टेस्ट करते हैं कि इसकी आवाज़ किस तरीके की होगी और इसकी आवाज़ किस तरीके की होगी। लाउड तो अपनी शेरनी की होगी, मगर एक थोड़ा कंपेयर वीडियो टाइप का बन जाएगा ना। तो अभी स्टार्ट करते हैं भाई, अपनी ट्रायम्फ को करो भाई। निकाल दिया भाई, निकाल दिया, अरे जब ही निकाल दिया। दोनों की रेस दो एक साथ। तो भाई साहब, ये थी हमारी शेरनी की आवाज़ और ट्रायम्फ की इनलाइन 3 की आवाज़। अच्छा, इनलाइन 3 में भी ऐसी लाउडनेस आ सकती है मगर इसमें फुल सिस्टम लगाओ तो। अभी इसमें फुल सिस्टम नहीं लगा हुआ है, सिर्फ स्लिप ऑन लगा हुआ है, सिर्फ पीछे का जो एग्जॉस्ट होता है सिंगल वही लगा हुआ है, और इसी वजह से इसमें थोड़ी सी आवाज़ थोड़ी हल्की है। हमारी शेरनी की लाउड इसलिए है क्योंकि इसका कन्वर्टर जो है वो हटा हुआ है, फुल सिस्टम है, इस वजह से इसकी आवाज़ थोड़ी लाउड है। बाकी बाइक मस्त।